अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाक रिपेयरिंग सेंटर। दोस्तों आज हम बात करेंगे, ये मेरे पास एलजी की टॉप लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। ये इसका मॉडल नंबर है, ठीक है, ये आप देख रहे हैं। ये इसका मॉडल नंबर 10.5 kg WFT 1022 TPX, ठीक है। तो इसमें दोस्तों मसला ये आ रहा है कि वॉशिंग पे ये सही काम करती है, लेकिन जब स्पिन पे आती है तो ये एरर शो करती है। ये आप देख रहे हैं डोर एरर। ये डोर एरर जो है ना वो स्पिन पे आके जो है ना वो देना शुरू कर देती है। तो दोस्तों एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, वॉशिंग मशीन जो है ये फ्रंट ये टॉप लोड जो है, अगर वो ये वॉशिंग पे सही काम करें और स्पिन पे आके जो है ना वो एरर शो कर दें, ठीक है। तो इस अगर स्पिन जो है ना वो स्पिनर हमारा ना चले, एरर जो है ना वो आना शुरू हो जाए, तो आप समझ जाएं कि इसकी डोर लॉक में प्रॉब्लम है। 99% जो है ना वो इसका डोर लॉक में प्रॉब्लम होती है जब एरर आता है। अगर एरर ना आए, वॉशिंग पे काम करे और एरर ना आए, तो फिर जो है ना वो आप चेक करें इसका जो क्लच मोटर है नीचे से, और स्पिनर हमारा काम नहीं करता, स्पिनर हमारा काम ना करे और एरर भी ना आए, ठीक है। तो फिर जो है ना आपने जो नीचे जो इसकी क्लच मोटर होती है, जो क्लच को जो है ना वो खींचती है, जिससे हमारा स्पिनर जो है वो ना ऑन होता है। ये वाला बाउल जो है ना वो पूरा घूमता है, ठीक है। वो आप अपनी मोटर को चेक कर लें, आपकी मोटर तो नहीं ख़राब। फिलहाल इसमें जो है ना वो मैं आपको चला के चेक करवाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, ठीक है। ये मैंने इसको ऑन किया है, स्पिन पे आती है तो काम नहीं करती, एरर देना शुरू कर देती है। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है स्पिन। स्पिन को मैं जो है ना वो बटन को ऑन किया, इसके बाद मैं स्टार्ट करता हूँ। ये देखें, अभी आपको आवाज़ आ रही होगी। इसका जो है वो जो ड्रेन पंप होता है, पानी वाला पंप, वो ऑन हो चुका है, पानी निकालना इसने शुरू कर दिया है, ठीक है। अभी कुछ ही देर बाद जो है ना वो ये एरर देना शुरू हो जाएगी। ये देखें, ठीक है। ये मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखें डोर एरर, ठीक है। इसकी जो लाइट जो है ना वो ब्लिंक हो रही है, इसका मतलब हमारे डोर में प्रॉब्लम है, ठीक है। ये देखिए, जो मैंने पहली वीडियो बनाई थी उसका यहाँ पे डोर लॉक था, ठीक है, यहाँ पे इसकी डोर था। तो मैंने उसका बाईपास किया था, ड्रैग करके मैंने उसको, दो वायर थी, मैंने उसको जॉइंट लगा दिया था, तो हमारा मसला हल हो गया था। किसी का यहाँ पे होता है इस कोने पे, किसी का इस कोने पे होता है, लेकिन इसका मैं आपको बता दूं, इसका जो डोर जो है ना वो है, ये यहाँ पे होता है इसका। ये देखिए, यहाँ पे मैग्नेट होता है, यहाँ पे, ठीक है। इधर जो है हमारा मैग्नेट होता है, और यहाँ पे जो ना किट के अंदर, पीसीबी के अंदर ही इसका जो ना वो डोर लॉक है यहाँ पे, ठीक है। तो वो ख़राब है, पीसीबी को हम जो है ना वो रिपेयर करेंगे, इसको खोल के इसका डोर लॉक जो है ना वो उसका बाईपास करेंगे, तो हमारा मसला हल हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए यार, ये दरवाज़ा जो बंद होता है, ठीक है, यहाँ पे। तो जो यहाँ पे मैग्नेट लगा हुआ है, इस साइड पे यहाँ पे मैग्नेट लगा हुआ है, जब यहाँ पे इस जगह पे आता है, तो पीसीबी के अंदर जो है ना वो जो डोर लॉक है, उसके दो जो है ना वो टर्मिनल हैं। अभी मैं खोल के मैं आपको दिखाता हूँ, वो आपस में जैसे मिल जाते हैं, जो हमारा सर्किट मुकम्मल करके और हमारा स्पिनर ऑन हो जाता है। लेकिन फ़िलहाल ये हमारा जो है ना डोर लॉक ख़राब है, इसको हम रिपेयर करते हैं। ये मैंने इसके जो है ना वो स्क्रू लगे हुए थे, दो मैंने खोल दिए हैं। इसको थोड़ा सा हल्का सा हम लेफ़्ट साइड पुश करते हैं, पुश करके इसको बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, ठीक है। ये इसका पीसीबी है, जैक हम इसके खोल लेते हैं। ये सारे जैक जो हम इसके उतार लेंगे। तो दोस्तों ये मैंने पीसीबी उतार लिया है, ठीक है। तो इसके अंदर जो है इसका डोर लॉक मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये है इसका डोर लॉक। ये देखें, ये इसका डोर लॉक है। जब यहाँ पे जो हमारा दरवाज़ा है, डोर है, इसके ऊपर आता है, तो मैग्नेट की वजह से, जो मैग्नेट होता है इसके जो अंदर छोटे छोटे जो है ना वो
दो टर्मिनल हैं वो आपस में मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये फ़िलहाल अभी ख़राब है, इसका हम जो है ना वो बाईपास करेंगे, इसको हम आपस में वायर को ड्रैग कर देंगे। मैं इसको यहाँ से तोड़ के भी कर सकता हूँ सोल्डर, लेकिन मैं इसको अच्छे तरीके से जो पीछे से इसको यहाँ से काटूँगा, काट के इसको आपस में जो है ना वो इसको जंपर डाल देंगे और हमारा डोर लॉक जो है ना वो ड्रैग हो जाएगा। ये देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, ये इसके अंदर जो है ना वो, ठीक है, ये देखें वो शीशे का बना हुआ छोटा सा एक जैसे फ्यूज़ होता है, उसके अंदर जो है ना वो टर्मिनल है, ठीक है, ये वाला। ये गौर से देखें, ये इसका डोर लॉक है। ये वाले दो उसके टर्मिनल हैं डोर लॉक के, ठीक है, ये देखें, एक ये वाला और दूसरा ये वाला। यहाँ पे हम इसको जंपर डालेंगे। अब हम सिलिकॉन जो है इसकी बड़े एहतियात से इसको बाहर निकाल लेंगे। ज़्यादा आपने हार्ड जो है ना हाथ नहीं इसको लगाना, ताकि नीचे जो है इसके प्रिंट जो है ना वो ख़राब ना हो जाए, ठीक है। यहाँ पे इसको जंपर डाल देता हूँ, ये मैंने को वायर काट ली है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, ये देखें, ये मैंने जंपर डाल दिया इसको डोर लॉक को। अब हम जो है ना इसको दोबारा चला के जो है ना वो चेक करते हैं, ठीक है। और हम इसको चला के चेक करते हैं आया कि जो हमने डोर लॉक को ड्रैग किया है, बाईपास किया है, वो हमारा जो है ना वो भी स्पिनर चलता है या नहीं। तो दोस्तों ये मैंने इसको फिट कर दिया है। अब मैं इसको दोबारा चला के चेक कर लेता हूँ आया कि हमारा जो हमने जंपर डाला है डोर लॉक को वो ठीक हुआ है या दोबारा एरर देता है। ठीक है दोस्तों, अभी मैं इसको दोबारा ऑन करता हूँ। ठीक है, ये मैंने स्पिन पे लगा दिया। अब इसको स्टार्ट कर दूँ। ये भी हमारा जो है ना वो ड्रेन पंप जो है ना वो स्टार्ट हो चुका है, पानी बाहर निकालना शुरू कर दिया है। दोस्तों अभी हमारा कोई एरर नहीं आ रहा। तो ये देखिए, अभी ये देखिए स्पिनर भी जो है हमारा चलना शुरू हो गया है। बॉल हमारा जो बाउल है वो ड्रम जो है वो घूम रहा है। ठीक है दोस्तों, अभी ये देखें, अभी मैंने इसको डोर को ओपन किया है तो एरर शो नहीं करता, क्योंकि हमने इसका डोर लॉक जो है वो ड्रैग कर दिया है। अगर ये हमारा पीसीबी सही होता, इसको ओपन करने से हमारा आपको पता है कि डोर लॉक का एरर आना शुरू हो जाता है। अभी एरर नहीं आ रहा क्योंकि हमने इसको जंपर डाल के डोर लॉक को जो है ना उसका डोर जो है ना वो ड्रैग कर दिया है। दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।